So welcome to the very important chapter of accounting, fund flow statements. Fund means and cash means two different things. Funds और cash में फर्क होता है, ठीक है? अब fund flow का मतलब क्या है? दो चीजें होती हैं, sources of funds and applications of funds. Sources of funds means पैसे का आना, applications means कहाँ पे आपने उस पैसे को लगाया? With the help of working capital, आपने उसमें net change लेना है. नेट इंक्रीज या नेट डिक्रीज इन वर्किंग कैपिटल. वर्किंग कैपिटल दो तरह की होती है, ग्रॉस नेट. ग्रॉस मींस समेशन ऑफ करंट एसेट्स, नेट मींस करंट एसेट्स में से करंट लायबिलिटीज क्या कर देंगे, माइनस. पहले इंट्रोडक्शन पढ़ेंगे चैप्टर की. गुडलीन कॉल. The basic financial statements, that is the balance sheet and the profit and loss account or income statement of business, reveal the net effect of the various transactions on the operational and financial position of the company. The balance sheet gives a summary of the assets and the liabilities of an undertaking at a particular point of time. It reveals the financial status of the company. The asset side of a balance sheet shows the deployment of resources of an undertaking, while the liability side indicates its obligations. That is, the manner in which these resources were obtained. The profit and loss account reflects the results of the business operations for a period of time. It contains a summary of expenses incurred and the revenue realized in an accounting period. Both these statements provide the essential basic information on the financial activities of a business, but their usefulness is limited for analysis and planning purposes. The balance sheet gives a static view of the resources, liabilities of a business and the uses, assets to which these resources have been put at a certain point of time. It does not disclose the causes for changes in assets and liabilities between two different points of time. The profit and loss account, in a general way, indicates the resources provided by operation, but there are many transactions that take place in an undertaking and which do not operate through profit and loss account. Thus, another statement has to be prepared to show the change in the assets and the liabilities from the end of one period of time to the end of another period of time. The statement is called a statement of changes in financial position or a funds flow statement. हाँ जी, क्या होता है ये? कुछ चीजें P&L में indicate नहीं होती, कुछ चीजें balance sheet में indicate नहीं होती, जबकि वो हुई हुई है, overall हुई हुई है, overall picture दिखा दी, लेकिन कितना फंड में चेंज आया, कितना सोर्सेज हुए, कहां पे आपने उसको अप्लाई किया, वो चीजों के लिए आपको एक स्टेटमेंट बनानी पड़ेगी, विच इज मैंडेटरी, दैट इज फंड फ्लो स्टेटमेंट. ठीक है, मेनी थिंग्स आर नॉट रिवील्ड बाय प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट एंड बैलेंस शीट, दैट इज व्हाई वी आर स्टार्टिंग दिस चैप्टर. सो मीनिंग ऑफ फंड्स, जदनजीत सिंह, नैरो सेंस रीड करो. मतलब ब्रॉडर सेंस में फंड का मतलब है आशुतोष इज माई फंड बिकॉज ही इज अ वेरी हार्ड वर्किंग एम्प्लॉय ऑफ माई कंपनी. अगर वो नहीं होता तो मेरी कंपनी को इतने प्रॉफिट्स नहीं होते. आ गया ना प्रॉफिट्स, तो वो भी एक मेरे लिए फंड का काम कर. समझ में आ रहा है? तो फंड हेयर मींस ऑल द फाइव एम्स, मैन मटेरियल मनी एटसेट्रा एटसेट्रा जो आपने पढ़े हुए. पॉपुलर सेंस मीनल. The working capital concept of funds has emerged due to the fact that total resources of a business are invested partly in fixed assets in the form of fixed capital and partly kept in form of liquid or near liquid form as working capital. ठीक है भाई, उसने क्या बताया कि कुछ चीजों को हम, कुछ funds को हम fixed assets में deploy करते हैं और कुछ को working capital में. अच्छा, working capital में जब हम पैसा deploy करते हैं या use करते हैं तो उसमें ना बड़ी सारी wastage होने के डर होते हैं, जैसे कि डेटर से क्या हो सकती है, बैड डेट्स. जो हमारा स्टॉक होता है, अगर हम वो ज्यादा माल भरी जाएंगे अपनी ऑर्गेनाइजेशन के लिए, ज्यादा सामान रखेंगे, तो वो डिटीरियोरेट होने का उसको चांस ज्यादा है, वो आउट ऑफ फैशन होने का उसका चांस ज्यादा है. तो इसलिए ना हमें अपने इन्वेंट्रीज में, डेटर्स में बड़ा सोच समझ के पैसा डिप्लॉय करना चाहिए. ये हम पढ़ेंगे सेमेस्टर नंबर 6 में, वर्किंग कैपिटल चैप्टर है पूरा. ओके,
मीनिंग एंड कंसेप्ट ऑफ फंड फ्लो स्टेटमेंट्स यूवी भाटिया. The term flow means movement and inflow and outflow. The term flow of fund means transfer of economic values from one asset of equity to another. Flow of fund is said to have taken place when any transaction makes changes in amount of funds available before happening of the transaction. If the effect of transaction results in the increase of funds, it is called source of funds. And if it results in decrease of funds, it is known as application of funds. Further, in case the transaction does not change the fund, it is said to have not resulted in flow of funds. According to the working capital concept of funds, the term flow of funds refers to. बस तो उसने यहाँ पे यही बताया, अगर आपके funds बढ़ रहे हैं तो उसको हम sources बोलेंगे, पैसा आ गया. अगर आपके funds कम हो रहे हैं तो हम उसको applications बोलेंगे, पैसा चला गया. अगर movement नहीं हुई तो उसका part नहीं बनेगा. Rule जतन. ये जो टॉपिक है ना, जो ये पढ़ने जा रहा है, यही सारा प्रैक्टिकल है, इसको ध्यान से समझना. The flow of funds occur when a transaction changes on the one hand and a non-current account and on the other hand a current account and vice versa. मतलब जैसे मैंने गुड्स खरीदे, I purchased goods, उसकी जर्नल एंट्री मैंने क्या की हुई थी, purchases account debited to cash account. अगर मैं इसको अकाउंटिंग इक्वेशन बनाऊं तो कैश में से क्या हो जाएगा अकाउंट माइनस, और स्टॉक का कॉलम बना देंगे एसेट्स के अंदर. अगर आपको याद हो प्लस वन में आपने पढ़ा था एसेट्स इज इक्वल टू लाइबिलिटीज प्लस कैपिटल, ठीक है, जो भी सीए इंटर में आया था क्वेश्चन. अगर आपने गुड्स खरीदे हैं तो कैश में से क्या हो जाएगा माइनस, और स्टॉक का कॉलम बना दोगे एसेट्स में. अब इसकी जो नेचर है कैश, कैश हमारी कौन सी एसेट है, करंट एसेट. जो हमारा स्टॉक है वो भी कौन सी एसेट है, करंट एसेट. तो बेटा दिस इज नॉट द पार्ट ऑफ फंड फ्लो स्टेटमेंट्स. एक अकाउंट की नेचर नॉन करंट होनी चाहिए, दूसरे अकाउंट की नेचर करंट होनी चाहिए. बेस्ट एग्जांपल फॉर दिस इज मशीनरी परचेस्ड. व्हाट इज द जर्नल एंट्री, मशीनरी अकाउंट डेबिटेड टू cash. Now this machinery is my what? Fixed asset or non-current asset, and cash is what? Current asset. So this is the part of fund flow statement. जो दोनों करंट होंगी वो चली जाएंगी statement of changes in working capital. किसमें चली जाएंगी, speak out, statement of changes in working capital, that is current assets minus current liabilities. I'm reading the rule again, ध्यान देना उस पर क्या बोल रहा हूँ. The flow of fund occurs when a transaction changes on one hand a non-current account, on the another a current account, and vice versa. When a change in a non-current account, example fixed assets, long-term liabilities, reserve, surplus, fictitious, is followed by a change in the another non-current account, it does not amount to flow of funds. देखो वो इसका example. आपने आपकी company ने debentures issue किए. आपकी कंपनी ने डिबेंचर्स इश्यू किए. जब डिबेंचर्स इश्यू हुए वो ही लॉन्ग टर्म बोरोइंग, यानी कि आपकी बैलेंस शीट में अफेक्ट हुआ नॉन करंट लायबिलिटीज. यस और नो? 5 लाख के डिबेंचर्स थे पिछले साल, 15 लाख के हो गए. मतलब कंपनी ने कितने सोर्सेस कमा लिए, 10 लाख रुपए कंपनी के पास आ गए विद अ नॉन करंट, नॉन करंट अकाउंट है ना डिबेंचर्स. इस पैसे को 10 लाख रुपीज को मैंने फर्नीचर लेने में लगा दिया. फर्नीचर पे डेप्रिसिएशन लगती है, ये भी कौन सी एसेट होगी, नॉन करंट एसेट. ये भी फंड फ्लो का पार्ट नहीं बनी क्योंकि दोनों की नेचर क्या हो गई, नॉन करंट. हमें नेचर क्या चाहिए, एक की करंट दूसरे की नॉन करंट. क्लियर, आगे बढ़ते हैं फिर. Similarly, when a change in one current asset results in change of another current asset, जैसे मैंने अभी आपको purchases to cash समझाया, it will also not affect the fund. So fund moves from one non-current to current transaction or vice versa. In simple language, funds move when a transaction affects a current asset and a fixed asset, a fixed or a current liability, a current asset and a fixed liability and a current liability. Funds do not move when the transaction affects fixed assets and fixed liability or current assets and current liabilities. Clear? यही मतलब ये इसका वो है formula एक तरह से. यही paragraph में पूरा chapter समझा दिया उसने. आगे चलते हैं.
कंसेप्ट एंड नॉन करंट एंड नॉन करंट अकाउंट्स, ये आपको पता, आई एम नॉट गोइंग टू वेस्ट टाइम ऑन दिस. व्हाट आर करंट एसेट्स, व्हाट आर नॉन करंट एसेट्स, व्हाट आर करंट लाइबिलिटीज एंड व्हाट आर नॉन करंट लाइबिलिटीज. ओके, नीचे एक प्रोसीजर बताया कि ट्रांजेक्शन को पता कैसे कर सकते हो आप, वो फंड फ्लो का पार्ट है कि नहीं. देखो उसने स्टेप्स बताए. पहला स्टेप, एनालाइज द ट्रांजेक्शन, मेक जर्नल एंट्री, डिटरमाइन वेदर द अकाउंट्स इन्वॉल्वड आर करंट और नॉन करंट. इफ बोथ आर करंट, इट इज नॉट अ फ्लो ऑफ फंड. इफ बोथ आर नॉन करंट, इट इज नॉट अ फ्लो ऑफ फंड. इफ वन इज करंट एंड अदर इज नॉन करंट, इट इज अ फ्लो ऑफ फंड. क्लियर? नीचे उन्होंने एग्जाम्पल भी दे दिया करके. कम टू द प्रैक्टिकल पार्ट. पेज नंबर 14 इन द न्यू बुक्स. प्रोसीजर फॉर प्रिपेयरिंग अ फंड फ्लो स्टेटमेंट मिल गया. फर्स्ट प्रैक्टिकल टॉपिक. पांच नंबर में अलग क्वेश्चन आएगा, 15 नंबर में तो आएगा ही आएगा, फिर 5 मार्क्स में छोटा सा भी आ जाता है. पहला टॉपिक है स्टेटमेंट और स्केड्यूल ऑफ चेंजेस इन वर्किंग कैपिटल. मतलब आपने वर्किंग कैपिटल का चेंज दिखाना है. तो क्या होगा, पर्टिकुलर्स प्रीवियस ईयर करंट ईयर इंक्रीज डिक्रीज. अगले पेज पे आपको फॉर्मेट मिलेगा, पर्टिकुलर्स प्रीवियस ईयर करंट ईयर इंक्रीज एंड डिक्रीज. पर्टिकुलर्स में सबसे पहले क्या लिख दोगे, सारी की सारी उठा के करंट एसेट्स उसका टोटल कर देना, एंड में करंट लाइबिलिटीज उसका टोटल कर देना. अब अगर करंट एसेट बढ़ रही है, सपोज कैश 10 लाख से 20 लाख हो गया, तो इंक्रीज में कितना लिख देंगे, 10 लाख रुपीज. समझ आ गया? ऐसे ही सारे लिख के नीचे टोटलिंग कर लेनी है. इलस्ट्रेशन बंद करेंगे. फ्रॉम द फॉलोइंग इन्फॉर्मेशन एक्सट्रैक्टेड फ्रॉम द बैलेंस शीट ऑफ अ कंपनी, यू आर रिक्वायर्ड टू प्रिपेयर अ स्केड्यूल ऑफ चेंजेस इन वर्किंग कैपिटल. शेयर कैपिटल नॉन करंट होती है, रिजर्व्स एंड सरप्लस करंट का पार्ट नहीं है. ट्रेड पेबल्स इज अ करंट लाइबिलिटी. ट्रेड पेबल्स इज अ, बनाओ स्टार, फिर जो चीज उठानी है उसके ऊपर स्टार बना लो. ट्रेड पेबल्स, उसके बाद लैंड इज अ नॉन करंट, नहीं आएगा. इन्वेंट्रीज आएगा, ट्रेड रिसीवेबल्स आएगा, एंड कैश भी आएगा. तो ये हमारी होगी 3 तरह की करंट एसेट्स. चले सॉल्यूशन की ओर. देखो फिर अगले पेज पे कैसे किया उन्होंने. सबसे पहले लिख ली करंट एसेट्स की 3 वैरायटीज, इन्वेंट्रीज, ट्रेड रिसीवेबल्स, कैश. 31st मार्च 2020 एंड 31st मार्च 2021 160 था इन्वेंट्रीज, हो गया 180. कितने से इंक्रीज हो गया, 20,000 को इंक्रीज में डाल देना है. ट्रेड रिसीवेबल्स कम हो रहा है तो डिक्रीज में डाल देना है. कैश इंक्रीज हो रहा है तो इंक्रीज में डाल देना है. करंट लाइबिलिटीज, ट्रेड पेबल्स डिक्रीज हो रहे हैं तो देखो 140 से लाइबिलिटी होगी 90. किस में डाल रहे हैं वो आंसर को, इंक्रीज. लाइबिलिटीज के केस में आप ऑपोजिट चलो, ठीक है. उसके बाद 140, 460, 90 and 5 lakh 4, ये उनके टोटल्स थे. वर्किंग कैपिटल का फॉर्मूला होता है करंट एसेट्स माइनस करंट लाइबिलिटीज. 4,60,000 में से आप 140 माइनस करोगे तो आपके पास आंसर कितना आ गया, 3,20,000. एंड 5,04,000 में से आपके पास 90,000 माइनस होगा तो आंसर कितना आ गया, 4,14,000. अब नेट इंक्रीज आएगा या नेट डिक्रीज आएगा वो चेक करते हैं. देखो अपने कैलकुलेटर्स पे चेक करना, जो इंक्रीज वाला कॉलम है आपका थर्ड कॉलम, उसका टोटल करो. 20 + 34 + 50 कितना बना, नीचे लिख दिया उन्होंने 1,04,000. यस और नो? और डिक्रीज में सिर्फ अमाउंट कितना है, तो डिक्रीज की बैलेंसिंग फिगर कितनी आई. अब डिक्रीज में तो 94,000 लिख दिया तुमने, बट जब हम स्टेटमेंट लिखेंगे वहां पे फाइनल आंसर, हमारी इंक्रीज वाला अमाउंट बड़ा है ना, 1,04,000 है ना, तो फाइनल आंसर जैसे आप मैथ्स में करते हो प्लस माइनस होता क्या है, माइनस, लेकिन साइन किसका रहता है, बड़े वाले का, पॉजिटिव का नहीं, साइन किसका रहता है, जो बड़ी फिगर होती है. ऐसे ही यहां पे नेट इंक्रीज आपका आंसर बनेगा. चेक करो उन्होंने लाइन में क्या लिखा है, लास्ट में नेट इंक्रीज इन वर्किंग, क्योंकि इंक्रीज का टोटल कितना था 1,04,000 और डिक्रीज का टोटल सिर्फ कितना था 10,000. तो ये जो 94 लिखा है यहां पे, ये तो इसको बैलेंस करने के लिए लिखा है. 1,04,000 - 10,94 is balancing figure of this column. But असल में तुम्हें दिख रहा होगा कि जो करंट एसेट्स हैं वो ज्यादा है. 1,04,000 से हमारी वर्किंग कैपिटल बढ़ी है. तो यहाँ पे जो फाइनल आंसर आप लिखोगे नेट इंक्रीज आएगा. अगर ऑपोजिट होता तो आप क्या लिखते, लाइन नेट डिक्रीज इन वर्किंग
कैपिटल. सो विद दिस 5 मार्क का क्वेश्चन इज डन. इसमें आपको सिर्फ क्या बनाना होता है, स्केड्यूल ऑफ चेंजेस इन वर्किंग कैपिटल. सो इलस्ट्रेशन 1 होमवर्क, 2 होमवर्क, 3 होमवर्क. गुनु आप जाओ बच्चे, ऑल द बेस्ट. 5.18 पेज नंबर, टॉपिक नंबर 2. यहां से 15 नंबर के क्वेश्चन की शुरुआत है. स्टेटमेंट ऑफ सोर्सेज एंड एप्लीकेशन ऑफ फंड्स. जो इन्होंने स्पेसिमेंट बना के दिया है, हम ये नहीं करेंगे. हम टी शेप अकाउंट बनाएंगे. टी शेप अकाउंट तुम्हें नीचे बना के दिया होगा जहां स्टेटमेंट खत्म हो रही है. टी फॉर्म और एन अकाउंट फ्रॉम ऑफ और सेल्फ बैलेंसिंग टाइप फंड फ्लो स्टेटमेंट फॉर द ईयर एंडेड. साथ में कंपनी का नाम भी लिखते हैं. डेबिट साइड पे आप सारे लिख दोगे सोर्सेस, और क्रेडिट साइड पे आप सारे क्या लिख दोगे, एप्लीकेशंस. सबसे पहले उसने लिखा है फंड फ्रॉम ऑपरेशंस, इसके ऊपर हम बाद में आएंगे ये होता क्या. उसके बाद इश्यू ऑफ शेयर कैपिटल, क्योंकि ये नॉन करंट है. इश्यू ऑफ डिबेंचर्स, रेजिंग ऑफ लॉन्ग टर्म लोन्स, रिसीट फ्रॉम पार्टली पेड अप शेयर्स कॉल्ड अप, मतलब अगर 10 रुपए में से 9 मंगाए हैं, अभी एक और मंगवाना था वो 1 रुपए यहाँ पे आ जाएगा. सेल ऑफ नॉन करंट एसेट्स, नॉन ट्रेडिंग रिसीट सच एज डिविडेंड रिसीव. हमने कभी नहीं लिए किसी भी बुक में, गुडविल पढ़ते हुए भी इसको माइनस किया क्योंकि ये नॉन ऑपरेटिंग इनकम है. बट यहाँ फंड फ्लो में ये मूवमेंट दिखाती है फंड्स की. तो जितने भी नॉन ट्रेडिंग इन्वेस्टमेंट्स आप किए हैं, उस पर अगर कोई भी आपको डिविडेंड या इंटरेस्ट मिल रहा है, वो इसका पार्ट बनेगा. सेल ऑफ लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट्स. और अगर आपका आंसर आया नेट डिक्रीज इन वर्किंग कैपिटल, जो पहले वाली स्टेटमेंट बनाई है, तो वो सोर्सेज का पार्ट है. किसका पार्ट है? सोर्सेज का. अगर आंसर आया नेट इंक्रीज इन वर्किंग कैपिटल, तो वो एप्लीकेशंस में डालोगे. अब इसका रीजन ये होता है, जब हम करंट एसेट्स खरीदते हैं तभी एसेट्स बढ़ती हैं. करंट एसेट्स खरीदते हैं तभी एसेट्स बढ़ते हैं, या कैश आता है तभी एसेट्स बढ़ती हैं. इसीलिए वो एप्लीकेशंस वाली साइड पे डालोगे खरीदने के बेसिस पे. तो इंक्रीज को कहां डालना है? एप्लीकेशन में. डिक्रीज वाले आंसर को कहां डालना है? सोर्सेज में. तो एप्लीकेशंस में क्या क्या आ जाएगा? नंबर 1 फंड्स लॉस्ट इन ऑपरेशन, जिसके ऊपर हम बाद में आएंगे. रिडम्पशन, रिडम्पशन, रीपेमेंट, परचेज, परचेज, नॉन ट्रेडिंग पेमेंट्स, पेमेंट ऑफ डिविडेंड्स, पेमेंट ऑफ टैक्स. एप्लीकेशंस इटसेल्फ मींस आपने अपने सोर्सेज को यूटिलाइज कहां पे किया. ठीक है. सो सेकंड टॉपिक इज ऑल्सो ओवर, दैट इज सोर्सेज एंड एप्लीकेशंस. अब हम पढ़ने जा रहे हैं जो चीजें हमने इसमें से दो छोड़ी है. पहला हमने छोड़ा है फंड्स फ्रॉम ऑपरेशन, दूसरा छोड़ा है funds lost in operations. Mr. Bhatia, funds from operations. इसके नीचे होगा बेटा first point, funds from operation or trading profits. यहाँ से पढ़, हाँ दे दो. Trading profits or the profits from operations of business are most important and major source of funds. Sales are the main source of inflow of funds into business as they increase current assets. But at the same time, funds flow out of business for expenses and cost of goods sold. Thus, the net effect of operations will be source of funds if inflow from sales exceeds the outflow for expenses and the cost of goods sold and vice versa. But it must be remembered that funds from operations do not necessarily mean the profit as shown by the profit and loss account of a firm, because there are many non-fund or non-operating items which may have been either debited or credited to profit and loss account. उसने बोला इतने यहाँ तक कि sales जो है हमारा main flow of cash होता है, yes, और जो outflow होता है वो expenses या COGS होता है. उनका difference GP होता है या NP होता है. पर हम वो नहीं ले सकते यहाँ पे. क्यों? क्योंकि उसमें बहुत सारी non-cash items भी होती हैं, non-operating भी होती हैं. Non-operating expense भी हो सकते हैं, non-operating income भी हो सकती है. आगे बढ़ो. The examples of such items on the debit side of profit and loss account are amortization of fictitious and intangible assets such as goodwill, preliminary expenses and discount on issue of shares and debentures written off. Appropriation of retained earnings such as transfers to reserves, etc. Depreciation and depletion. Loss on sale of fixed assets, payment of dividend, etc. The non-fund items are those which may be operational expenses, but they do not affect the funds of the business. Example, for depreciation charge to P&L account, funds really do not move out of the business. Non-operating items are those which, although may result in the outflow of funds of
outflow of funds but are not related to trading operations of the business, such as loss. तो उसने यहाँ पे बोला है, एक तुम्हें hint दे दिया एक line में कि तुम्हें ना fund flow करने से पहले, पूरा question शुरू करने से पहले तुम्हें चाहिए profit and loss का एक balance. Profit and loss account बनाओगे, उसमें से निकलेगा फंड फ्रॉम ऑपरेशंस या फंड लॉस्ट इन ऑपरेशंस. जो हमने दो चीजें बोला था ना, बाद में आएंगे. फंड फ्रॉम ऑपरेशन इज सोर्सेस, फंड लॉस्ट इन ऑपरेशन इज एप्लीकेशंस. तो उसको कैसे निकालना है, उसके लिए कोई इलस्ट्रेशन करनी पड़ेगी. फोर्थ, बीएम ट्रेडर्स मिल गया बच्चों. BM Traders presents the following info and you are required to calculate fund from operations. आपको profit and loss account बना के दे दिया हमने. Expenses, operational and depreciation, loss on sale of building, advertisement expense, discount allowed to customers, discount on issue of shares and debentures, written off goodwill, write off हो रही है तभी P&L में आई है. Net profit आपको given है, GP given है, gain on sale of plant given है. ठीक है, हमें एक adjusted P&L बनाएंगे. एडजस्टेड पीएनएल का जो बैलेंस होता है, जो बैलेंस होता है वो क्रेडिट साइड से शुरू होता है. बाय बैलेंस ब्रॉट डाउन एंड टू बैलेंस कैरी डाउन. तो अब देखो, क्या तुम्हें क्वेश्चन में कुछ गिवन है ऐसा, ओपनिंग एंड क्लोजिंग बैलेंसेस? नहीं गिवन. ठीक है, क्लोजिंग गिवन होगा, जो नेट प्रॉफिट है वो क्लोजिंग बैलेंस होता है. राइट, तो करते हैं स्टार्ट बिना अगले पेज को पलटे, इसी पेज पे रहना तुम. इस पीएनएल का नाम होता है एडजस्टेड पीएनएल. क्या नाम होता है? सबसे पहले लिखना है बाय बैलेंस ब्रॉट डाउन, जो इस क्वेश्चन में है नहीं. टू बैलेंस कैरी डाउन, कितना है कैरी डाउन बोलो, नेट प्रॉफिट बोलो, 52,000. गेन ऑन सेल ऑफ प्लांट कितना है? Gain on sale of plant is a non-cash item और extraordinary item भी बोल सकते हो आप इसको, वो आएगी इसमें. ठीक है, हमारे बिजनेस का ही प्लांट बेचा है हमने, तो वो P&L में आएगा. Yes or no? अब आ जाओ एक्सपेंसिस वाली साइड पे. पहला एक्सपेंस क्या गिवन है? ऑपरेशन. तो नॉर्मल एक्सपेंस है, उसको कुछ नहीं करना आपने. हमने डाल दिया नॉन कैश आइटम्स. मैं इन शॉर्ट तुम्हें एक चीज बता दू, कैश फ्लो स्टेटमेंट में जो ऑपरेटिंग से ऊपर ऊपर करते थे ना, ट्रांसफर टू रिजर्व, प्रोविजन फॉर टैक्स, लॉस ऑन सेल ऑफ एसेट एड, डिबेंचर इंटरेस्ट पेड एड, वही सारी चीजें लेनी है P&L के आइटम्स. अब पढ़ो अगली आइटम क्या गिवन है तुम्हें. क्या कैश फ्लो में ऊपर डेप्रिसिएशन ऐड होती थी? तो यहाँ आएगी. कितना अमाउंट है बोलो सिर्फ? 40,000. नेक्स्ट आइटम बोलो गुलीन, क्या है? लॉस ऑन सेल ऑफ, उसमें ऐड होती थी ना, तो यहाँ पे भी आएगी. लॉस ऑन सेल कितना है? नेक्स्ट आइटम बोलो, एडवर्टीजमेंट सस्पेंस. ये भी राइट ऑफ ही हो रहा है तभी इसमें आया है. एडवर्टीजमेंट सस्पेंस इज अ फिक्टिशियस एसेट, 5,000. नेक्स्ट आइटम बोलो, डिस्काउंट अलाउड टू कस्टमर्स. कस्टमर्स का डिस्काउंट नहीं आएगा क्योंकि वो तो नॉर्मल रूटीन बिजनेस है. और अगर आपको याद हो जिसने कैश फ्लो ढंग से पढ़ा है, डिस्काउंट अलाउड टू द कस्टमर्स डायरेक्ट मेथड में रोल प्ले करता है, और इनडायरेक्ट मेथड में इतना इंपॉर्टेंट रोल प्ले उसका नहीं होता. अगली आइटम पढ़ो, क्या है? डिस्काउंट ऑन इशू ऑफ शेयर्स. ये भी राइट ऑफ हो रहे हैं, इसीलिए यहाँ पे आएंगे क्योंकि ये भी कैश फ्लो में आते थे ऊपर. डिस्काउंट ऑन इशू ऑफ कितना अमाउंट है? 500. क्या हो गया तुझे? नेक्स्ट आइटम पढ़ो, क्या है? गुडविल. ये भी यहाँ पे तब आएगी क्योंकि राइट ऑफ हो गया. गुडविल रिटर्न ऑफ कितनी है? 12,000. बस दैट्स इट, आपका फाइनल आंसर आ गया. या फंड फ्रॉम निकलेगा या फंड लॉस निकलेगा. इस क्वेश्चन में देखो क्या निकल रहा है, आंसर देख लो. फंड्स फ्रॉम ऑपरेशन कितना आ गया? 99,500. ठीक है, क्लियर है? तो ये भी 5 नंबर में आपको अलग से क्वेश्चन पूछ सकते हैं, नहीं तो 15 नंबर का तो पार्ट ये है. ये तो हो गया बस 15 नंबर का पार्ट खत्म. 15 मार्क्स में क्या क्या बनाओगे? पहले स्टेटमेंट ऑफ चेंजेस इन वर्किंग कैपिटल, दूसरा सोर्सेज एंड एप्लीकेशंस, और तीसरा क्या बनेगा? एडजस्टेड पीएनएल प्लस वर्किंग नोट्स में क्या क्या बनेंगे? ऊपर वो होने चाहिए सबके जो कैश फ्लो में बने थे. मशीनरी अकाउंट, एक्यूमुलेटेड डेप्रिसिएशन अकाउंट, इनकम टैक्स अकाउंट, प्रपोज डिविडेंड अकाउंट, इंटरिम डिविडेंड की ट्रीटमेंट,
जो कैश फ्लो में पढ़ाया था सारा सारा का सारा इसमें क्या रहेगा? सेम, कोई भी चेंज नहीं है. ठीक है, मेरी तरफ से तो चैप्टर ओवर हो गया, लेकिन मैं एडजस्टमेंट्स रोज डिस्कस करूंगा पांच पांच क्वेश्चंस के. ठीक है, सो बी रेगुलर इन माय क्लास. आज का होमवर्क मार्क कीजिए, फर्स्ट थ्री इलस्ट्रेशंस एंड इलस्ट्रेशन नंबर 4, 5, and 6. 4, 5, and 6 जिसका इंटरेस्ट बन जाए वो उठा देना 20 का.